हेलो एवरीवन, नमस्कार। आज बहुत ही खास दिन है। इट्स अ वेरी स्पेशल डे टुडे बिकॉज इट्स टीचर्स डे। वेरी हैप्पी टीचर्स डे टू ऑल ऑफ यू। वी आर वेरी वेरी थैंकफुल टू आवर टीचर्स, आवर गुरुज, आवर मेंटर्स हु हैव शेप्ड अस इनटू वंडरफुल पर्सनालिटीज एंड अमेजिंग प्रोफेशनल्स। आई बाउ माई हेड टू एवरी टीचर, एवरी गुरु एंड एवरी मेंटर ऑन दिस वेरी स्पेशल डे फॉर देयर कंटिन्यूस सपोर्ट एंड गाइडेंस। मैं चरण स्पर्श करना चाहती हूँ हर उस गुरु का जिन्होंने हमें इस काबिल बनाया। ऑन द ओकेजन ऑफ टीचर्स डे टुडे वी हैव अ डिस्टिंग्विश्ड पैनल फ्रॉम नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा। द रोल ऑफ टीचर्स इन एक्टिंग इज वेरी क्रूशियल इन गाइडिंग द स्टूडेंट्स इन द राइट डायरेक्शन। एज यू नो, टू कन्वे इमोशंस इन अ वे दैट रेजोनेट्स विद द ऑडियंस, द राइट मीडियम टू लर्न इज डेफिनेटली थ्रू टीचर्स। The National School of Drama itself is a teacher to many, many great actors. It is one of the most celebrated institutions. Har actor ka sapna hota hai to join National School of Drama and acquire the amazing skills of acting. Presenting our amazing, wonderful, incredible panel today, Professor Shantanu Bose teaches world drama. Professor Asif Ali Haider Khan teaches modern Indian drama. And Professor Sirivardhan Trivedi teaches acting and voice and speech. So we'll start with Shantanu Boshi. We have some wonderful list of questions we prepared for you. And the students and everybody who wants to get into the field of acting is waiting for your expert suggestions, guidance. So to Shantanu ji, first is, Western and Indian drama differs significantly. How is the experience of learning Indian drama different from learning Western drama? It's the product of two cultures. So there is a kind of finality in the sense of judgment and beginning, middle, end in the most of the Western drama. Whereas Indian drama talks about a slice of life and it continues beyond the... in both the very different and the use of justice, the sense of justice is also very different in both the theater. Okay, and Shantanuji, what do you think, what are the some ways students can polish their acting skills? If they're in a formal course, of course, the teacher will take care of it. If they're not in a formal course and if they want to do it by themselves, then definitely, and if they do not want to go to any short-term or long-term formal course, then the primary material that they can use is observation. The acting is mostly based on observation of the world, observation of the other people around, observation of different acting. One needs to go out, one needs to travel by metro, one needs to stand in a crowd, and one needs to interact as much as possible and then learn from the life itself. That's a very valid point, Shantanuji, because I'm an actor myself, and as you said, observation is a key role. It plays a very poignant role in acting because you observe people, the stories are out there in the real daily life. So it's a very good point. Coming to Sirivardhan Trivedi ji, so first question is, voice modulation is different in theatre compared to TV, as theatre is live performance with no room for error. How different is voice modulation in theatre? First of all, thank you so much and happy Teachers' Day to all. See, voice is basically is an instrument to project different emotions through your using your voice, I mean, in terms of pitch, volume, tone, you know. Or मुझे लगता है कि television हो या film हो या cinema हो or any other media, modulation की कोई बहुत अलग techniques नहीं है. हाँ, ये अलग बात है कि theater चूंकि एक live medium है, तो theater में कुछ अलग तरह की exercises के through हम एक अलग टेक्निक इजाद कर लेते हैं,
क्योंकि यहाँ आपको बहुत लार्जर स्केल पर लाइव ऑडियंस को फेस करना पड़ता है इन टर्म्स ऑफ प्रेजेंटेशन परफॉर्मेंस. लेकिन टेलीविजन या अदर मीडियम में आपके पास अदर यू कैन यूज अदर टूल्स एज वेल सपोर्टिव टूल्स. इलेक्ट्रॉनिक मीडियम है क्योंकि, तो आप उसमें चाहे माइक है या आप किसी तरह से बूस्टअप कर सकते हैं अपनी पिच को, वॉल्यूम को, टोन को करेक्ट कर सकते हैं. एज यू सेड कि कोई एरर की कोई गुंजाइश नहीं है यहाँ पर, तो ये सही बात है. लेकिन इसमें कोई बहुत ज्यादा सी इस समथिंग लाइक कि जब हम बात करते हैं कि थिएटर में एक्टिंग या टेलीविजन में एक्टिंग या फिल्मों में एक्टिंग किस तरह से अलग है, तो बेसिकली एक्टिंग अलग नहीं होती है, प्लेटफॉर्म अलग होता है, आपका मीडियम अलग हो जाता है और उस मीडियम के हिसाब से आपका प्रोजेक्शन अलग हो जाता है. ये समझने वाली बात है. जनरली तो थोड़ा सा मिसगाइड हो जाते हैं लोग कि टेलीविजन की एक्टिंग अलग है या टेलीविजन में वॉइस का प्रोजेक्शन बाकी चीजें अलग. इट जस्ट यूजिंग डिफरेंट टूल्स और एटमोसफियर और जो मीडियम है बेसिकली जिस मीडियम के थ्रू आप जा रहे हैं. तो मॉड्यूलेशन की एज सच मॉड्यूलेशन की बात है, वेदर इट इज टेलीविजन और फिल्म और सिनेमा और एनीथिंग एल्स, हर जगह मॉड्यूलेशन के लिए आपको एक ही प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है. तो बहुत ज्यादा फर्क नहीं है. यहाँ पर चूंकि आप लाइव हैं, आपके पास कोई और एक्स्ट्रा सपोर्ट नहीं है, तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर आपको एक अलग तरीके से यूजिंग योर ओन बॉडी, दिस इज योर इंस्ट्रूमेंट बेसिकली. योर एक्टर्स के लिए तो बॉडी ही उसका इंस्ट्रूमेंट है. बाकी जगह आपके पास माइक हो जाएगा, बाकी जगह आपके पास मिक्सर हो जाएगा, करेक्शन के लिए बहुत सारी चीजें हो जाएंगी. लेकिन अल्टीमेटली फंडामेंटल यही है कि आपको अपना वॉइस, पिच, टोन, वॉल्यूम, प्रोजेक्शन, इन पर ही ध्यान देना पड़ेगा. यहाँ पर टेलीविजन में आप थोड़े से में आप ज्यादा एम्पलीफाई कर सकते हैं चीजों को, थिएटर में आपको थोड़ा ज्यादा करना पड़ेगा, उसके बाद आप थोड़ा ज्यादा तक पहुंच सकते हैं. दिस इज द बेसिक डिफरेंस, अदरवाइज देयर इज नो डिफरेंस. जी, मुझे ये बहुत अच्छा पॉइंट लगा कि मीडियम अलग है, एनवायरनमेंट अलग है, पर मेहनत करनी पड़ेगी और मॉड्यूलेशंस पे ध्यान देना पड़ेगा एज फार एज द मीडियम्स आर कंसर्न्ड. पर इस सबके पहले बहुत जरूरी है एक्टर के लिए कि वो जो कर रहा है या कर रही है वो क्या कर रहे हैं उसको समझो, जब तक उसकी समझ पैदा नहीं होगी. यहाँ एक्टिंग पार्ट और बाकी चीजों की समझ की जरूरत है. जब तक वो समझ पैदा नहीं होगी तो आप किसी भी तरह की स्पीच को छोड़ दीजिए, थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं हम, क्योंकि हम एक्टिंग की बात कर रहे हैं, एक्ट्रेस की बात करते हैं. मैं तो ये कहता हूँ अगर किसी पॉलिटिशियन को भी अगर कहीं जाकर के परफॉर्म करना पड़ता है या स्पीच देनी पड़ती है, तो अगर उसको कंटेंट का पता नहीं होगा, उसका कंटेंट क्या है और उसका इंटेंट क्या है, अगर आपको ये नहीं क्लियर है तो फिर आप बेटर परफॉर्म नहीं कर पाएंगे. और तब कहीं जाकर के उस समझ के हिसाब से ही, जब तक आप उस इमोशंस को नहीं समझेंगे तब तक आप अपनी वॉइस में या बाकी चीजों में करेक्शन नहीं कर पाएंगे. जी, तो वो क्लैरिटी कंटेंट की बहुत जरूरी है. यस. द नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर यू इज कि व्हाट आर योर थॉट्स ऑन ट्रेनिंग आर्टिस्ट्स ट्रांजिशनिंग फ्रॉम टीवी टू थिएटर कंसिडरिंग सिग्निफिकेंट डिफरेंसेस बिटवीन परफॉर्मिंग ऑन बिग स्क्रीन वर्सेस परफॉर्मिंग इन लाइव थिएटर. I always considered live theater is one of the biggest screen, you know. तो मेरे लिए तो थिएटर सबसे बड़ा स्क्रीन है जहां आप सीधे सीधे लोगों से संवाद करते हैं, सीधे सीधे संप्रेषित करते हैं अपनी भावनाओं को. और वो संप्रेषण की जो क्षमता है, जो रंगमंच आपको देता है, थिएटर आपको देता है, वो आपको कहीं नहीं मिलती है. कोई फर्क नहीं है, मैं फिर अगेन आपसे कह रहा हूँ कि इट्स जस्ट अ डिफरेंस ऑफ मीडियम एंड नथिंग एल्स. उस मीडियम के हिसाब से आप अपनी चीजों को कम या ज्यादा करते हैं. हाँ, रही बात तो मैं तो कह रहा हूं कि एक कोलैबोरेशन होना चाहिए, ये एक तरीके का गिव एंड टेक जैसा हो जाना चाहिए, ये एक सिस्टम कहीं ना कहीं वर्कआउट होना चाहिए. थिएटर के लोग टेलीविजन में आए, टेलीविजन के लोग थिएटर में जाए, फिल्मों में जाए, कहीं ना कहीं वो जो हम लार्जर स्केल पर हम कल्चरल एक्सचेंज की बात करते हैं तो हम टेक्निक एक्सचेंज की भी बातें कर सकते हैं कि थिएटर में हम कैसे करते हैं, टेलीविजन में कैसे करते हैं. अदरवाइज एज अ होल मुझे नहीं लगता कोई बहुत ज्यादा डिफरेंस है. लेकिन हाँ, लोगों को जरूर इस तरह की ट्रेनिंग की जरूरत है. ट्रेनिंग इसलिए जरूरत है क्योंकि वाया ट्रेनिंग यू गेट सर्टेन काइंड ऑफ डिसिप्लिन, यू नो, आपको एक डिसिप्लिन मिल जाता है उस चीज को करने का. उस डिसिप्लिन के थ्रू जब आप किसी भी चीज को करते हैं तो अदरवाइज होता क्या है, अदरवाइज होता यह है कि हम बहुत स्वतंत्र नहीं कहेंगे, स्वतंत्रता जहां होती है वहां एक तरह का अनुशासन होता है, मर्यादा होती है.
लेकिन अक्सर हम लोगों के साथ होता है कि अगर हम खुला छोड़ दिया जाए तो हम स्वच्छंद हो जाते हैं, तो स्वच्छंद ना हो इसलिए अनुशासन की जरूरत है और उस अनुशासन के लिए ट्रेनिंग की जरूरत है, फिर वो चाहे टेलीविजन से थिएटर की बात करें या थिएटर से हम टेलीविजन की बात करें। हाँ जी, ये बहुत बढ़िया पॉइंट आपने उठाया है कि अनुशासन एक एक्टर की जिंदगी में कितना इम्पोर्टेंट है, एंड दैट कम्स ओनली थ्रू ट्रेनिंग विच इज यू नो अ प्रोफेशनल ट्रेनिंग। वो स्लोली, इट्स अ प्रोसेस, वो स्लोली एक एक्टर को आता है सीखने में। नाउ कमिंग टू आसिफ अली हैदर खान जी, वेलकम सर। योर फर्स्ट क्वेश्चन इज, हाउ चैलेंजिंग इज इट फॉर इंडियन आर्टिस्ट टू परफॉर्म इन वेस्टर्न ड्रामास considering the differences in pronunciation, expression, and overall approach? देखिए, ये जो इंडियन आर्टिस्ट को वेस्टर्न ड्रामा करने की जब बात आती है, तो ये बात जो शुरू में शांतनी जी बोल रहे थे कि बेसिकली हमारा जो कल्चरल बिलीफ है एंड फिलोसफिकल बिलीफ है, और खास करके जो हमारे एस्थेटिक्स का जो सवाल है, वो एक बहुत बड़ा सवाल है। एंड वो अगर आप देखिएगा कि जो वेस्टर्न एस्थेटिक्स है और इंडियन एस्थेटिक्स है, उसमें जमीन आसमान का फर्क है। एक जो बड़ा फर्क है वो ये है कि हम बिलीव करते हैं री इंकारनेशन में, हम बिलीव करते हैं पुनर्जन्म में, जबकि आप देखिए कि वेस्ट या मिडिल ईस्ट से निकले हुए जो रिलीजन है, उनके जो कल्चरल फेथ है, उसमें जो ये जो बिलीव सिस्टम है वो एक लाइफ में बिलीव करता है कि आदमी पैदा होता है, जिंदगी जीता है और मर जाता है। ये बेसिक प्रिंसिपल है लाइफ का, ये एक्चुअली गाइडिंग प्रिंसिपल है एस्थेटिक्स का, उस रीजन के या उस कल्चरल बिलीव के एस्थेटिक्स का। इसीलिए जो शांतनु जी बात कर रहे थे कि वहाँ पे बिगनिंग, मिडिल और एंड जैसी बात है, वो बेसिकली वहीं से आ रही है। और हमारे यहाँ हमारे लिए ये एक स्लाइस है, एक टुकड़ा है जिंदगी का। अभी मेरी जिंदगी है एक टुकड़ा है, इट्स नॉट वन लाइफ। तो ये बेसिक प्रिंसिपल है, इस प्रिंसिपल को आपको समझना होगा। दूसरा यह है कि जब भारतीय अभिनेता वेस्ट के या किसी भी कंट्री के, किसी भी अपनी संस्कृति से डिफरेंट संस्कृति, अपनी क्षेत्रीयता से डिफरेंट क्षेत्रीयता का भी जब आप नाटक करते हैं, तो आप देखिए कि बहुत सारी चीजें बदल जाती हैं। जैसे एक चीज होता है जिसको हम लिंग्विस्टिक कोड कहते हैं, या कुछ कल्चरल कोड होते हैं, वो आप कोड बदल जाते हैं। जो लाल रंग के लिए हिंदुस्तान में जो है, वो आप देखेंगे कि चाइना में जाकर के बदल जाता है, आप यूरोप में देखेंगे कि बदल जाता है। तो इस तरह के बहुत सारे कोड्स होते हैं, एंड यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट। मुझे लगता है पहले तो आपको उसको समझना होगा, एंड उसको समझ करके देन आपको अकॉर्डिंगली आपको बिहेव करना है। क्या है बेसिकली, आप एक्शन रिएक्शन भी तो करते हैं, और एक गिवन सर्कमस्टांसेस में करते हैं, गिवन रिलेशनशिप के अंदर करते हैं। मुझे लगता है कि ये जो एस्पेक्ट है, ये इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है, जहाँ कि आप उस कोड को समझें, उस कल्चर को समझें, उसके बिहेवियर पैटर्न को समझें, एंड देन फिर आप उस कल्चर में उस आप उस कंट्री को रिप्रेजेंट कर रहे हैं या आप उस कंट्री को प्रेजेंट कर रहे हैं। अगर आप उस कंट्री को, उस कल्चर को या उस कैरेक्टर को अगर आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो वहाँ जरूरी नहीं है कि आप बीइंग अ रिप्रेजेंटेटिव आप उसके उसी एक्सेंट को बोलें। बट इफ यू आर प्रेजेंटिंग, देन आपको उसके एक्सेंट को भी ध्यान में रखना होगा, उसके हाव भाव को भी ध्यान में रखना होगा, उसके उठने बैठने तौर तरीके को भी ध्यान में रखना होगा। जी सर, तो ये दोनों ही बातें हैं। सवाल ये है कि आप कैसे अप्रोच कर रहे हैं, आप कैसे उसको अप्रोच करना चाहते हैं। राइट सर, कमिंग टू द सेकंड क्वेश्चन सर, आसिफ जी, देयर आर टू टाइप्स ऑफ एक्टर्स, मेथड एक्टर्स हु लर्न एक्टिंग इन स्किल्स वर्सेस नेचुरल एक्टर्स हु बिलीव दे डोंट नीड टू अटेंड एनी ड्रामा स्कूल। हाउ डिफरेंट वुड बी एट देयर एक्टिंग स्किल्स? मेथड एक्टर, देखिए मेथड कह लीजिए या टेक्निक कह लीजिए, जो भी कह लीजिए,
वो आपको कर करके आप देखेंगे कि अमेच्योर एक्टर्स जो हैं, जो शौकिया भी कर रहे हैं, उनका भी अपना एक तरीका होता है। या जो लोग कहते हैं कि जी मुझे किसी ट्रेनिंग की जरूरत नहीं है, मैं अपने तरीके से एक्टिंग करता हूँ, आप देखिए तरीका तो वहां भी होता है। सिर्फ फर्क ये है कि जो ट्रेनिंग है वो ट्रेनिंग आपको एक जिसको कहा जाए एक थोड़े से सिस्टम में, एक क्रम में आपको बता देता है कि आपको क्या करना है और क्या क्या जरूरी आस्पेक्ट है जो एक अभिनेता को करने चाहिए। तो दोनों ही तरीका ठीक है। और जहाँ तक सिनेमा और ओटीटी जैसे प्लेटफॉर्म की बात है, वहाँ आप देखिए कि बहुत सारे नॉन एक्टर काम कर रहे हैं, जो जिन्होंने थिएटर में एक्टिंग नहीं की या कहीं से कोई फॉर्मल ट्रेनिंग नहीं ली, क्योंकि शायद उस मीडियम का रिक्वायरमेंट वही है, तो बहुत रियलिस्टिक मीडियम है। एक चीज जो हमें समझनी चाहिए थिएटर एंड सिनेमा में या बाकी जगहों पर जो फर्क है, वो फर्क स्केल का है। सिनेमा का स्केल जो है रियलिस्टिक स्केल है, थिएटर का ह्यूमन स्केल है। यहाँ हम हर चीज को ह्यूमन स्केल के आधार पर, मतलब अगर मान लीजिए कि मुझे मंच पे पहाड़ की जरूरत देखना है तो मैं पहाड़ को छोटा कर देता हूँ, और मान लीजिए कि मुझे मंच पे एक चूहे को लेकर के आना है तो मैं चूहे के आकार को बड़ा कर देता हूँ। एक्चुअली उसको ह्यूमन स्केल में लाने करने की कोशिश में करता हूँ। इस सिनेमा का ओटीटी का जो स्केल है वो रियलिस्टिक है, उसमें पहाड़ है तो पहाड़ ही चाहिए, उसमें झील है तो झील ही चाहिए, चींटी है तो चींटी ही चाहिए। इसी तरीके से वहां पे अगर एक्टर की जरूरत है और वो एक एक्टर है जिसने कभी एक्टिंग नहीं की है लेकिन वो अपने हाव भाव से, अपने लुक से उस कैरेक्टर को शूट करता है, तो आप उसको ले लेते हैं। तो आप देखिए कि एक नोशन जो है कि जी मुझे एक्टिंग की जरूरत नहीं है, मैं तो बिना एक्टिंग के भी अभिनय कर सकता हूँ, मुझे सीखने की जरूरत नहीं है, ये हो सकता है। कुछ लोग बॉर्न एक्टर होते हैं, कुछ में होता है, बट तो रूल नहीं है कि आप अभिनय की ट्रेनिंग लेकर के ही अभिनय करें और बिना आप हमेशा अभिनय करते रहे, ऐसा कोई रूल नहीं हो सकता है। दोनों ही साथ साथ चलेगा। तो मुझे ये लगता है शायद तीनों प्रोफेसर्स एग्री करेंगे कि व्हेन एन एक्टर परफॉर्म्स तो वो कितना जोन में आ पाया और कितना किरदार में है उस टाइम, एंड ही और शी इज गिविंग फुल फोकस एंड इज फुली कॉन्सेंट्रेटेड व्हाइल एक्टिंग, और वो कितना एंजॉय कर रहा है एट अ पर्टिकुलर टाइम, वो बहुत जरूरी है। एंड देयर आर फ्यू जनरल क्वेश्चंस वी हैव फॉर ऑल ऑफ यू। वन इज Why should every actor connect with theater at least once in their lifetime? Shantanu ji se shuru kar sakte hain. Right. So I think that theater is essentially the puts the actor at the center, and cinema, despite its many artistic developments, a major part of it is still cinematographed acting. So, yes. The acting as a centrality, acting as the main point, acting a form where actor is at the center, theater gives a lot of opportunity in that. So, nothing can replace theater as a training program or as a refresher program. Right. Coming to Shri Vardhan ji. What I think is, actor ke liye preparation bahut zaruri hoti hai. चाहे वो किरदार की प्रिपरेशन हो या परफॉर्मेंस की प्रिपरेशन हो, सिनेमा में या टेलीविजन में यू डोंट गेट दैट मच ऑफ टाइम, यू नो, बहुत रैपिडली आपको चीजें करनी होती हैं, कई बार तो ऑन द स्पॉट आपको बहुत कुछ लिख करके दे दिया जाता है। तो वो जो एक प्रक्रिया है, एक प्रिपरेशन की प्रक्रिया, नॉट द प्रोसेस, प्रोसेस बहुत अलग चीज होती है। एक्टर के लिए आई वुड यूज अ टर्म प्रिपरेशन, कि वो उसको अपने आप को जो तैयार करना होता है उस तैयारी के लिए बहुत जरूरी है, एंड टू गो थ्रू सर्टन काइंड ऑफ डिसिप्लिन, जो मैंने पहले भी कहा, उसके लिए बहुत जरूरी है कि कम से कम एक बार का मतलब ये है कि कुछ एक सर्टन पीरियड के लिए तो थिएटर होना चाहिए। पर ये अगेन आई वुड से कि ये बहुत जरूरी नहीं है और ये सब पर लागू भी नहीं होता। कुछ लोग जैसे अभी आप और आपकी आसिफ की बात हो रही थी कि कुछ लोग बॉर्न एक्टर्स भी होते हैं, कुछ लोग डिसिप्लिन होते हैं,
अपने आप में डिसिप्लिन होता है। और बेसिकली क्या है, देखिए बेसिकली आप अलग अलग किरदारों को जी रहे होते हैं तो आप ही परफॉर्म कर रहे होते हैं, लेकिन आप अपने आप को एक्सपेंड कर रहे होते हैं। तो वो आपका एक्सपेंशन तभी हो पाएगा जब आप एक इस तरह के प्रोसेस से गुजरेंगे। तो मैं ये कहूंगा कि कंपल्सरी तो नहीं लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है और एडवाइजेबल भी है कि कम से कम कुछ समय तक आप थिएटर जरूर करें। जी आसिफ जी, हम तीनों तो थिएटर से बिलोंग करते हैं और थोड़ा बहुत हमारा मीडिया एक्सपोजर है। मैं श्रीवर्धन त्रिवेदी जी का सबसे लंबा एक्सपीरियंस है मीडिया का, हम लोगों का छोटा मोटा है, बीच बीच में हमने मीडिया किया है। एंड दोनों मीडियम को देखते हुए जो बात सर कर रहे हैं या शांतनु सर कर रहे हैं, उस बात को ही सेकंड करते हुए अगर ये कहा जाए कि जैसे एक चीज होती है ना कि आप कैरेक्टर को स्कोर कैसे करते हैं, आप कैरेक्टर को जीते कैसे हैं, अगर वो आपको लर्न करना है, वो आपको सीखना है, तो मुझे लगता है कि उसके लिए रंगमंच थिएटर जैसा मीडियम, उसकी जो छोटी चाहे वो फॉर्मल ट्रेनिंग हो या इनफॉर्मल ट्रेनिंग, उससे अगर आप गुजरेंगे तो सिनेमा, ओटीटी या अदर मीडियम में भी जो आप एक्टिंग कर रहे हैं तो आपको वो एक बात बहुत अच्छे से समझ में आएगी कि मैं अपने कैरेक्टर को कैसे स्कोर करूं, उसकी जिंदगी को ना है, उसके और कौन कौन से हो सकते हैं जो सिनेमा ज्यादा डायरेक्टर का मीडियम हो जाता है, वहाँ एक्टर से वो नुआंसेस डायरेक्टर को निकलवाना पड़ता है। एक्टर का मीडियम है इसलिए एक्टर को ही वो सारा स्कोर करना पड़ता है। तो अगर आप वो लर्न करना चाहते हैं तो आप थिएटर जरूर करें, फॉर्मल या इनफॉर्मल ट्रेनिंग अगर आपको जैसी भी ट्रेनिंग मिलती है वो आप जरूर लें, वो निश्चित रूप से आपके सिनेमा एंड ओटीटी के भी करियर को एनहांस करेगा। हम सारे लोग जब पैदा होते हैं उसके बाद कब हम बोलना सीख जाते हैं हमको मालूम नहीं। हमारी जो भी मातृभाषा होती है, हिंदी है, अंग्रेजी है या उड़िया है, पंजाबी है, बांग्ला है, जो भी है, लेकिन क्या हम उसके ग्रामर को समझते हैं? तो ग्रामर को समझने के लिए हमको पढ़ना पड़ता है या उस प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। बिल्कुल, टू अंडरस्टैंड द ग्रामर इट इज इम्पोर्टेंट टू गो थ्रू थिएटर एटलीस्ट वंस इन लाइफ। यस, and training of any sort, I feel it polishes the art. वो polish ही करेगा, उसके benefits ही होंगे। training का कभी भी कोई negative तो होता नहीं है, it's always beneficial to be trained. and the next is कि ये आप तीनों के लिए है कि कौन सा ऐसा drama और play है जो आप अपने teacher को dedicate करना चाहेंगे? starting with Shantanu ji, coming to Srivardhan ji and Asif ji in the end. I started my theater with Tripti Mitra and the first ever play that I rehearsed with her is Rakta Karavi, Lal Kaner by Tagore. So if I consider any one person as my guru in the field of theater is Tripti Mitra, and I would like to dedicate that play to her. Great. I would like to dedicate two plays to my guru, late Shri Pandit Satyadeo Dubey ji. One is Raste and one is Inshallah. And one more play, Othello, to again late Mr. Mohan Maharshi. Wonderful. Asif ji? Dekhe, as aapke teachers se hai, to main do teen teachers ko yaad karna chahunga. एक मैं लंबा थिएटर 89 से मैंने थिएटर शुरू किया, मैं कुछ अपना तरीका ढूंढ रहा था, रामा स्कूल आ जाने के बाद भी मुझे वो तरीका नहीं मिल रहा था। बट सेकेंड ईयर के एक क्लास में मेरी एक टीचर जो जिनका नाम माया राव है, वो हमारे साथ सीन वर्क कर रही थी, उनकी एक छोटी सी बात ने, एक बात ने जो बहुत बेसिक बात थी, उसने मुझे मेरे अपने काम करने के अच्छा तरीका दिया। तो मैं उसके लिए उनका बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि मुझे राइट टाइम पे वो एक बात थी जिसने मेरी बहुत सारी गुस्ती खोली। तो एक तो मैं आज के दिन उनको बहुत याद करना चाहता हूँ। दूसरा मेरे जो टीचर हैं वो बंसी कौल है, बंसी कौल ने बड़ा कंट्रीब्यूट किया मेरी जिंदगी में। तो जी। मैं राइटिंग की तरफ आ पाया, वो बंसी कौल आ पाया,
बचपन में पहली बार मुझे पुश किया राइटिंग की तरफ, और मैंने पहला जो प्ले अडेप्ट किया था वो दूर की और गुड पर्सन ऑफ सिजवान, वो उनकी वजह से किया था। तो मैं अपने उस नाटक को और एक जो दूसरा नाटक उनके लिए मैंने लिखा मस्त कलंदर, ये दोनों नाटक मैं अपने आज हमारे बीच नहीं है बंसी कॉल को मैं समर्पित करना चाहूंगा। क्या बात है, गोइंग डाउन द मेमोरी लेन, इट वाज वंडरफुल। एंड मुझे लगता है हमारे टीचर्स और गुरुज, उनकी सपोर्ट और गाइडेंस तो रहती है बट मोटिवेशन और एनकरेजमेंट एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है फॉर एवरीबडी। एंड देयर इज दिस लास्ट क्वेश्चन जो सब जानना चाहेंगे कि इज देयर अ स्टार स्टूडेंट हु यू वुड लाइक टू टॉक अबाउट? शांतनु जी। No, I don't think I have a star student because all my students have got different degrees of success, but they are still student to me, and nobody of them are star as yet or ever. They have, some of them are very successful, but they never behaved as a star to me. So I do not know who is a star or not. They are just student, till date they are student. Okay. Srivardhan ji? I would say every student itself is a star for me. सारे stars हैं हमारे लिए, तो मैं किसी particular इसको नहीं कह सकता हूँ। हाँ, जो शांतनु ने कहा, add on to this, यहाँ कुछ लोग successful अलग-अलग field में हैं, no? मैंने भी टेलीविजन का एक माध्यम पकड़ा हुआ है पिछले कुछ वर्षों से, लेकिन लगातार थिएटर भी कर रहा हूँ, तो ये अलग बात है। लेकिन स्टारडम तो मुझे थिएटर में भी इतना मिल गया था जिसकी मुझे जरूरत नहीं थी, उसके लिए टेलीविजन में जाने की जरूरत मुझे नहीं थी, उसके अलग रीजंस हैं। लेकिन मेरे लिए हर स्टूडेंट स्टार है। जी, आसिफ जी। एग्जैक्टली, आप लगभग लेट पढ़ाने के लिए आया, मुझे 10 साल हुआ मेरे जितने, और सब डिफरेंट डिफरेंट तरीके से बात करते हैं। कुछ लोग सिनेमा में थिएटर, हमें फोन करते हैं, बातचीत करते हैं, मिलते हैं, लर्न करना चाहते हैं, तो दे आर स्टार इन देयर ओन वे। यस, पर्टिकुलर किसी एक का जिक्र करना। I just feel it's a question like अगर किसी माँ को कोई पूछ ले उनके 2-3 या उससे ज्यादा बच्चे हों कि हाँ जी आपको सबसे ज्यादा प्यार किस बच्चे से है, so for teachers also it is the same, right? ऐसे ही होता है। Now we also have a very interesting segment for you which is rapid fire. कई लोग बहुत डरते भी हैं इससे, but we don't have any such frightening questions. बहुत ही अच्छे interesting questions हैं। So you all have to answer together in 5 seconds. So the rapid fire starts now. Film, theater, or OTT platform? Theater. First choice is theater, always. Theater. Unanimous. Okay. Coming to the next, awards, audience, live applause. Live applause. Audience. Okay, the next is being a teacher or being a student? I'm always a student. Student. And would like to. Being the student. Being a student, right? ठीक है, बहुत ही अच्छा। अच्छा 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 शिक्षक भी वही होता है जो अच्छा विद्यार्थी होता है। अच्छा, बहुत बड़ी बात है, बिल्कुल। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस टुडे ऑन दिस वेरी स्पेशल डे। बहुत ही दिलचस्प बातचीत थी, वेरी इंटरेस्टिंग इनलाइटनिंग कॉन्वर्सेशन। आई थिंक जो एक्टर्स हैं ऑलरेडी और जो आना चाहते हैं इस फील्ड में, उन्होंने बहुत कुछ सीखा होगा। एंड आप हर दिन जो एक कंटिन्यूस सपोर्ट गाइडेंस दे रहे हैं अपनी फील्ड में, इट इज़ इंडिस्पेंसिबल। बहुत बहुत थैंक यू आपका, शुक्रिया तहे दिल से दैट यू आर इन दिस फील्ड एंड यू आर ब्रिंगिंग सो मच फॉर द स्टूडेंट्स। And with each and every part of your body, your soul, you're giving it all out to the students. So thank you for joining us on this wonderful day. And once again, I would like to wish everybody a very happy Teacher's Day. आज का दिन स्पेशल है और हमेशा रहेगा। In fact, every day
For us as students, every day is important. Every day we respect our teachers, our gurus. So thank you for being there, because teachers hain hamari zindagi mein, to hum hain. Thank you everybody for joining in, and thank you for your valuable time. Thank you so much. Thank you.